आज गोटे आस्थमा केस विषय जानवाक चाहूँगी जे केमी गोटे स्किन डिजीज सप्रेसन हेले आस्थमा प्रोड्यूस हो केते दिन पर भी हो पारुची सेटा मुझे तुमको प्रूफ सहित देखेबी विथ स्किन डिजीज पिक्चर सहित तापर आम पेसेंट मुहर आम शुणा सब तापर मेडिसिन विषय जनइबी जो प्रथम मो कती जन पेसेंट आसते ओल्ड एज जन पेसेंट आसते तो आस्थमार जहाँ भी सिम्पटम थिला विथ टोटालिटी मत जहाँ भी लगिला तो मुझे नाटमसल प्रेस्क्राइब करी कलापर 1 मंथ पर जो आसिले देह सारा सब राउंड सर्कल टाइप स्किन इरप्शन बाहरी पड़ा तो से स्किन इरप्शन सेप देखला पर मत लगिला जेटा नुमुलार एक्जिमा हो पार नहेले रिंगवर्म हो पार कहीं दी जन पाखापाखि सामान लगती किंतु मत लगिला जे एटा नुमुलार एक्जिमा होइतिबो बोली आ स्किन इरप्शन इचिंगटा थिला हेले आस्थमा 40-50% भल हो जाता किंतु से कंप्लेनटा बेसी कहते मो स्किन इरप्शन इचिंगटा प्रथम जो मुझे फास्ट प्रेस्क्रिप्शन करी मुझे पचारि जे स्किन इरप्शन थिला कि सी भी हाँ कही जो 17-18 वर्ष होता से गोटे स्किन इरप्शन यदि सप्रेस है एत दिन पर श्वास बाहर बोली से मुझे भी कन्फ्यूज थी तो टोटालिटी अनुसार मत जहाँ भी आइला मुझे देली तापर मसे पर स्किन इरप्शन सब बाहर पड़ा तो सेठू प्लासेबो पर ओनली नड़िया तेल मारिया को मु सजेस्ट कली मसे पर आसला पर स्किन इचिंग कमी ना तो से कौन करिया मु हायर पोटेंसी की जापारी था जो इचिंग न कमिला मत लगे जो गोटे आंटीसोरिक दवाटा ठीक हो बोली तो मुझे सोराइनम प्रेस्क्राइब करी 200 मसे पर इरप्शन भल अच्छी आस्थमा पूरा भल अच्छी तापर सेकेंड मास जो आसिले प्लासेबो कंटिन्यू कलापर एवं सी पूरा भल अच्छा स्किन इरप्शन भी एते नाई इचिंग पिचिंग नाई यदि सब काम भी करि परछंती मोर श्वास श्वास रोग था तेणु मुझे सार पाक आसली सार पाखु औषध नहीं मत से औषध देले मो खाइबार गोटे मस भितर देहर चकी चकी पुणी सब बाहर पड़ा एवं आस्ते आस्ते टे जो श्वास पेली होती किसी कर भल लगे बर्तमान मत से जो चकी चकी सब आस्ते आस्ते भल हो गलानी संपूर्ण भल अच्छी कम भी कर धस भी से होनी। थैंक यू।